एक चिड़िया सफेद गुलाब से प्यार करती थी। गुलाब ने कहा, जब तक मैं लाल नहीं होता तब तक प्यार नहीं होगा मुझे। चिड़िया इंतजार के लिए गुलाब के कांटों पर लेट गई और उसके कांटों से लहूलुहान हो गई। चिड़िया के खून से गुलाब लाल हो गया और बोला, अब मैं तुझे प्यार करता हूं। पर चिड़िया मर चुकी थी। यही हाल आज के प्यार का है। जिसकी जितनी इज्जत करो वह उतना ही बेपरवाह होता है। अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में राइट टाइप करें।